بسم الله الرحمن الرحيم والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم وقيل لعبد الله بن زيد بن عاصم رضي الله تعالى عنه كيف كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يتوضأ فدعا بوضوء فأفرغ على يديه فغسل يديه مرتين ثم مضمض واستنثر ثلاثا ثم غسل وجهه ثلاثا ثم غسل يديه مرتين إلى المرفقين ثم مسح رأسه بيديه فأقبل بهما وأدبر بدأ بمقدم رأسه ثم ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه ثم غسل رجليه. اس روایت کا خلاصہ کیا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن زید ابن عاصم رضی اللہ تعالی عنہ یہ ایک صحابی ہیں. لوگوں نے ان سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو کس طرح ہوتا تھا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح وضو فرماتے تھے، اس کا طریقہ کیا ہے. تو ایک شکل تو یہ ہے کہ آپ زبانی ان کو بتا دیں کہ آپ اس طرح سے وضو فرماتے تھے، بظاہر تو یہ بھی کافی تھا، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا بلکہ آپ نے پانی منگوایا. پانی منگوانے کے بعد لوگوں کے سامنے بیٹھا اور اس کے بعد لوگوں کے سامنے آپ نے وضو فرمایا اور دکھایا انہوں کو. وضو کے بارے میں تین طرح کی روایتیں آتی ہیں، آگے بھی روایت آئے گی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دست مبارک دھو لیے ایک مرتبہ، چہرے مبارک دھو لیا ایک مرتبہ، دائیں بازو دھو لیا ایک مرتبہ، بائیں بازو مبارک دھو لیا ایک مرتبہ، سر کا مسا تو بہرحال ایک ہی مرتبہ ہوتا ہے، دائیں پاؤں مبارک دھو لیا ایک مرتبہ، بائیں پاؤں مبارک دھو لیا ایک مرتبہ. یہ بھی روایت آتی ہے، وہ آگے آئی. ایک روایت میں آپ نے دو دو مرتبہ دھو لیا، چہرے مبارک کو دو مرتبہ دھو لیا، اور آپ نے دست مبارک کو بھی دو دو مرتبہ دھو لیا اور پاؤں مبارک کو. پھر ایک روایت آئے گی تین تین مرتبہ کی، کس کی؟ تین مرتبہ. کہ آپ نے تین مرتبہ اپنے چہرے مبارک کو دھو لیا، تین مرتبہ آپ نے دست مبارک کو دھو لیا، سر کا مسا ایک مرتبہ کیا اور پاؤں مبارک دو مرتبہ تین مرتبہ دھو لیا. سوال ہے کہ یہ روایتیں کبھی ایک کبھی دو کبھی تین یہ کیوں ہے؟ یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح دکھایا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ چہرہ دھو لو، لیکن کتنی مرتبہ یہ نہیں فرمایا. ہاتھ دھو لو کونیوں سمیت، کتنی مرتبہ نہیں فرمایا، صرف اللہ تعالیٰ نے فرمایا چہرہ دھو لو، ہاتھوں کو دھو لو، سر کا مسا کر لو اور پاؤں دھو لو. تو دھونے کا تذکرہ آیا، لیکن چار اور پانچ اور دو اور ایک کسی مرتبہ نہیں آیا. اس سے معلوم ہوا کہ ایک مرتبہ دھونا تو فرض ہے، ایک مرتبہ دھونا تو، لیکن ایک مرتبہ دھونے کا مطلب کیا ہے اس کو بھی سن لیجیے. آپ نے دونوں ہاتھوں سے پانی اٹھا لیا اور چہرہ دھو لیا، لیکن ادھر سے تو بھی خشک ہے، جیسے کہ ایک چلو جو آپ نے اٹھا لیا، ایک لپ بھی اس کو کہتے ہیں، چلو تو ایک ہاتھ سے اٹھایا جاتا ہے، لپ دونوں ہاتھ ملا کر، یہ ایک لپ اٹھا کے آپ نے دھو لیا چہرہ، ادھر سے بھی خشک ہے ادھر سے بھی خشک ہے، اس کو کہیں گے ابھی آپ نے دھویا ہی نہیں پورا چہرہ، ابھی ایک مرتبہ بھی نہیں ہوا، ابھی ایک مرتبہ بھی نہیں ہوا، کیونکہ یہی سب تو خشک رہ گیا، پانی یہاں پہنچا ہی نہیں. آپ دوسرا لپ اٹھا کے آپ نے ادھر کر لے پورا، معلوم ہے کہ ہاں آپ نے چہرہ دھو لیا ایک مرتبہ، کتنی؟ دو مرتبہ نہیں، دو مرتبہ کسے کہیں گے؟ پہلی مرتبہ آپ نے پوری طرح دھو لیا، کچھ بھی خشک نہیں رہا، اب دوسری مرتبہ دھو لیا تو اس کو دوسری مرتبہ کہیں گے؟ بہرحال تو ایک کی روایتیں بھی آتی ہیں، دو کی بھی اور تین کی بھی، صحابہ نقل بھی کرتے ہیں. اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ ایک مرتبہ دھونا فرض ہے، کیا دو مرتبہ دھونا جائز ہے، تین مرتبہ دھونا افضل ہے اور سنت ہے. تو آپ نے
सारी जिंदगी जो आप वजू फरमाते थे तो क्या एक एक मरतबा धोते थे? नहीं, सारी जिंदगी आप तीन तीन मरतबा हर और वजू को धोते थे, सारी जिंदगी। मालूम हुआ कि सुन्नत है क्या? तीन मरतबा धोना। उससे आदमी को इत्मीनान भी रहता है और कोई जगह खुशक रहती भी नहीं। फिर दो और एक मरतबा, ये कहां हमको जरूरत आएगा? ये जरूरत आएगा। पानी कम है, क्या है? पानी कम है और अफराद ज्यादा है, उस वक्त आप फर्ज पर इक्तफा करके बाकी पानी साथियों के लिए बचाइए। हजरत कारी अमीर अजम साहब रहमतुल्लाह ने फरमाया कि हम तीन आदमी थे एक मरतबा एक जगह, एक तो हजरत कारी साहब खुद थे, एक तो हजरत मौलाना अबर आलम साहब थे अली रहमा, एक और कोई मौलाना थे। कहीं सफर में थे, पानी नहीं था, तो पानी का एक लोटा कहीं से मिल गया, बस एक ही लोटा। अब एक लोटा पानी है तो एक ही आदमी वजू कर लेगा, बाकी दो साथी तयम्मुम कर लेंगे। लेकिन उन्होंने क्या किया, कहा हजरत वाला ने वजू फरमाया, थोड़ा सा पानी उसमें से खर्च हो गया, एक एक मरतबा धो लिया हर उजू को, उसके बाद दूसरे साथी ने भी कर लिया, तीसरे साथी ने भी कर लिया, तीन आदमियों ने एक लोटे से वजू बना लिया, तयम्मुम करने की किसी को जरूरत पेश नहीं। अब ये तो हमारी समझ में नहीं आएगा, हमारी समझ में ये क्यों नहीं आएगा? हमारी समझ में इसलिए नहीं आएगा, हम आदी हो चुके हैं वजू के लिए एक एक बाल्टी खर्च करने की। नुशासन यासन क्या छलन अच्छे, कम से कम सुस बाल्टी लगन वो छलस। इसलिए हमारी समझ में ये बात आएगी नहीं कि एक लोटे से तीन आदमी ने वजू कैसे किया, क्योंकि उलमा थे, उनको मालूम था। फिर दूसरी बात यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तीन तीन मरतबा वजू फरमाते थे, इन्हें वजू धोते थे हर वजू को तीन तीन मरतबा, तब भी इतना पानी खर्च नहीं होता था जितना पानी हम लोगों को खर्च होता है। ताज्जुब होता है कि छोटी सी बाल्टी है उससे आप गुसल फरमाते थे। और अगर आपको ये देखना हो कि वजू में पानी कम खर्च करके वजू फिर पूरा हो जाए तो हबशियों को देखना चाहिए। किनको? जी जो हजरात आप में से हज को गए हों तो उन्हें इसका तजुर्बा होगा। क्या करते हैं, क्योंकि भीड़ बहुत होती है, लाखों लोग होते हैं, अगर एक आदमी को सिर्फ वजू बनाना है, इस्तिंजा का तकाजा उसको नहीं है, या इस्तिंजा करके तो आ गया, अब और कहीं पहुंच गया वजू बनाना है, तो वहां मदीना तैयबा में मक्का शरीफ में खास तौर से हाजियों के लिए पानी तकसीम होता है। आजकल तो सब लोग बोतल का पानी पीते हैं, नल वाला पानी तो पीते ही नहीं वहां, तो यही तो वहां तकसीम होता है मुफ्त का पानी। एक तो वो बड़ी बोतल है जो यहां मिलती है 12-15 रुपए में, एक तो उसे छोटी वाली बोतल होती है उसमें शायद 400 ml होते हैं, ये कितने वो आधे लीटर के आसपास, वो बोतलें भी होती हैं, 250 वाली भी होती हैं। तो आप देखेंगे जो जो 250 ग्राम वाली बोतल जो है उसको एक हबशी लेके बैठेगा इधर को और उससे वजू बनाएगा और आप देखते रहेंगे, पूरा वजू हो जाएगा, आप भी कहेंगे इसका वजू हो गया। वो एक खतरा भी अल्लाह के बंदे जाया नहीं करते। बोतल को झुकाया ऐसे, थोड़ा सा पानी ले लिया और उसको मलते हैं ऐसे जैसे मालिश कर लेते हैं बिल्कुल, और फिर ले लिया थोड़ा सा और बराबर तीन तीन मतलब खुली भी करेंगे, नाक को भी साफ भी करेंगे और वही बोतल होगी वो आधा लीटर वाला। और मैंने खुद देखा है कि वही आधा लीटर वाली बोतल दो हफ्ते एक हफ्ते बैठा हुआ था वो बना रहा था, इतने में उसका दूसरा साथी आ गया। अब उसके पास पानी नहीं था तो दोनों बैठे, उनके बैठने का अंदाज भी बहुत अजीब होता है, यूं एक टांग इधर को करेंगे तो बैठेंगे और सामने रखेंगे बोतल पानी, तो यूं झुका लिया और कर लिया। तो दो साथी अब आ गए और पानी वही बोतल है वो 450 ml 500 ml वाली, तो उसमें मैं देख रहा था एक साथी यूं करके पानी लेता था फिर दूसरा लेता था, तो दोनों ने वजू बना लिया। हजरत मुफ्ती सईद साहब पालनपुरी दामत बरकातहू ने फरमाया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो रिवायतें आती हैं किताबों में कि इतने से थोड़े से पानी से गुसल फरमाते थे, फरमाते कि ताज्जुब होता है कि आप गुसल ऐसे कैसे फरमाते थे, किस तरह से ये पानी काफी हो जाता था। तो फरमाया कि मैंने अरफात के मैदान में देखा एक हबशी लुंगी पहने हुए था, अब या तो उसको गुसल वाजिब हो गया था या तो वैसे सुन्नत गुसल कर सकता है उस वक्त आदमी, अरबात के मैदान में आदमी गुसल करना चाहे कर सकता है, अलबत्त साबुन नहीं लगा सकता और बालों के अंदर एहतियात करनी है ताकि बाल भी न टूटे पाए, क्योंकि अभी तो अहराम में होता है।
लेकिन वैसे कोई खाली पानी डालना चाहिए, डाल सकता है तो सुन्नत भी है, लेकिन भीड़ भाड़ बहुत होती है इसलिए गुसल करने का मौका नहीं मिलता, इसलिए कि वही गुसलखाना भी होता है, वही लैट्रिन भी होती है, ऊपर से शावर लगा होता है, तो वहां भी भीड़ लगी रहती है। तो कहा कि मैंने देखा कि वो बड़ी वाली बोतल है, वही जो एक लीटर के आसपास वाली बोतल, कहा मैंने देखा तो वो एक कोने को बैठ के इधर को और वो उससे गुसल कर रहा था, थोड़ा पानी लेके गुसल, कहा मैं देख रहा था उसे दूर से, तो खुद फरमाया क्योंकि मैं मुफ्ती भी हूं, ये फरमाया कि और मैं फतवा देता हूं कि उसका गुसल हो गया, उसका गुसल हो गया। तो तब मेरी समझ में आ गई बात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी का इतना एहतियात फरमाते, इतना बचाते थे कि उस थोड़े पानी से आप गुसल फरमाते थे। तो अबशियों को देखकर ये बात समझ में आती है, हम लोग इनकी आदत है खजाने के खजाने खाली हो जाते हैं, चार पांच आदमी आ गए और गुसल कर लिया और इतना पानी जाया हो जाता है कहने की बात नहीं। तो ये फरमाया कि अगर पानी बहुत कम है उस वक्त आप वजू बनाना चाहें, एक मरतबा वजू कर लीजिए और आपका वजू हो गया। एक मरतबा का मतलब कि हर हर उज्व को एक एक मरतबा धो लीजिए, दो मरतबा धोना चाहिए इसकी भी इजाजत है, लेकिन असल सुन्नत क्या है, असल सुन्नत है कि तीन तीन मरतबा हर हर उज्व को धो ले। तो ये तो गोया कि बता दिया कि मजबूरी के मौके पर ऐसा भी कर सकते हैं, आपने खुद फरमाया। ऐसे ही नमाज बिल्कुल तैयार है, एक मिनट है, अब आप उस वक्त वजू बना लीजिए, एक एक मरतबा धोना चाहे धो सकते हैं, लेकिन एक मरतबा धोने का मतलब क्या है, कोई जगह खुश्क नहीं रहनी चाहिए। तो ये रिवायत वही है कि हजरत अब्दुल्लाह इब्न ज़ैद इब्न आसिम से जब कहा गया कि हजरत वजू कैसे फरमाते थे, आपने जबानी तकरीर नहीं की, फौरन जाके आपने पानी मंगवाया और सबों के सामने वजू कर लिया और आखिर में फरमाया कि ऐसे ही वजू करते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसमें एक लफ्ज तो आएगा, बाकी वजू का तरीका तो तकरीबन आ भी चुका है कि चेहरा भी धो लिया, सिर्फ इसमें लिखा है हाथ को दो मरतबा धो लिया और कुल्ली तीन मरतबा कुल्ली का तज़किरा आता है, तीन मरतबा कुल्ली की, तीन मरतबा पानी में पानी चढ़ाया, फिर चेहरे को धो लिया तीन मरतबा और दोनों हाथों को धो लिया दो दो मरतबा और मसा किया पूरे सर का, फअक़बल बिहिमा व अदबरा, और सर का मसा किया इस तरीके से, फअक़बल बिहिमा कर आता है कि सामने से शुरू किया हो बदा मिन हो और बदा भी मुकदम राश, यह मुकदम राश कहलाता है, सामने वाला हिस्सा यहां से शुरू किया, यानी यहां से मसा शुरू किया, पीछे तक ले गए पीछे से वापस लाए। अब इसके दो तरीके हैं क्या, एक तो है कि पूरा हाथ दबा ले ऐसे ले जाए पीछे तक कुफा तक, गुद्दी इसको कहते हैं गुद्दी तक वापस लाए, बाज़ हज़रात इसको ये फरमाया जब ये कर लेगा तो ये वाला हिस्सा तो बच जाता है, यूं कर लिया तो खड़ा रहता है ना, ये वापस लाए तो यूं कर ले, ऐसे भी कर सकते हैं। खुलासा ये है कि पूरे सर का मसा हो जाना चाहिए, तो यूं भी करेंगे पूरे सर का मसा हुआ, लेकिन इस रिवायत में है कि आपने पहले अपने दोनों दस्ते मुबारक को पीछे तक ले लिया ऐसे यहां तक, फिर वहां से वापस लाए, सुम्मा ये रद्द हुमा, फिर उनको वापस लाए यहां तक कि जहां से शुरू किया था वहां तक ऐसे, तो ये वो आपने ऐसे मसा फरमाया। तो मालूम यह हुआ कि पूरे सर का मसा करना चाहिए और मसा है एक मरतबा, कितनी मरतबा जी, मसा में दो तीन मरतबा नहीं, इसलिए कि धोना मकसद है नहीं, ये फरमाया तो दो दो मरतबा है इसमें। आगे एक रिवायत आ रही है कि हजरत अब्दुल्लाह इब्न ज़ैद इब्न आसिम उनसे कहा गया कि हजरत रसूलुल्लाह का वजू दिखाइए, आप किस तरह से वजू फरमाते थे, तो अला यदही आपने पानी डाला और आपने तीन मरतबा अपने दस्ते मुबारक धो लिए, तीन मरतबा इसी तरह से आपने तीन मरतबा चेहरा मुबारक धो लिया, या इस रिवायत में तीन तीन मरतबा का तज़किरा है, मैंने अभी बता दिया आपको, गोया कि वो तरीका भी बताया ये तरीका भी बताया, पानी कम है तो एक मरतबा भी कर सकते हैं और दो मरतबा भी कर सकते हैं, लेकिन असल सुन्नत क्या है, तीन तीन मरतबा वजू को धोना चाहिए। एक रिवायत आगे आएगी जिसने तीन मरतबा से भी ज्यादा किया आपने इजहार नाराजगी फरमाया, और मैं तीन मरतबा से ज्यादा जो करेगा ये इसराफ में दाखिल है, और उस रिवायत में भी आएगा कि आपने एक साहबी को देखा वजू फरमाए थे, वो साहबी उसके फरमाया महाजा शरीफ ये इसराफ कैसा, उन्होंने अर्ज किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या वजू में भी इसराफ हो सकता है, इसराफ के माने आते हैं फजूल खर्ची, क्या फजूल खर्ची के माने किसी चीज को बेकार खर्च कर लेना,
तो वो पैसे भी हो सकते हैं, वो तो पानी भी हो सकता है, तो कोई भी चीज हो सकती है। तो आपने फरमाया कि हाँ ये भी इसराफ है, वलव कुंत आला शाति नहरी, कि अगर आप नदी के किनारे पर भी वजू करेंगे और ज्यादा मरतबा धोएंगे हर रोज को, पानी ज्यादा इस्तेमाल करेंगे, ये भी इसराफ में आएगा। ये आपने क्यों फरमाया वलव कुंत आला शाति नहरी, सुन लीजिए, गौर कर लीजिए, क्या फहम है अल्लाह के नबी सुन, अल्लाह आमतौर से जब आदमी वजू बना लेगा, लोटा अलग लेके कर ले तो सारा पानी पानी जज्ब हो जाएगा जमीन में, वो तो हो गया मामला खत्म। लेकिन जो आदमी नदी के किनारे पर बैठ के वजू कर लेता है या मसलन गुसल कर लेता है या कपड़े धोता है, वो पानी तो वापस फिर किस में चला जाता है, वो तो नदी में ही चला जाता है। ज्यादा से ज्यादा उतना पानी जितने से आपने चेहरा धो लिया, और हल्का फुल्का थोड़ा तो पानी कम हुआ, बाकी तो सारा ही वही जा रहा है। एक एतवार से तो वो जाया होता नहीं, वो तो फिर उसी पानी में चला गया, जाया हुआ ही नहीं। लेकिन आपने फरमाया अगर आप नदी के किनारे पर भी वजू फरमा रहे होंगे, कर रहे होंगे, और आपने पानी ज्यादा खर्च किया, ये भी इसराफ में दाखिल होगा, इसराफ में आएगा। अब इससे होता क्या है, एक तो पानी ज्यादा हुआ खर्च, अल्लाह तबारक ताला की नियमत है, दूसरी बात यह है कि इससे नुकसान भी है। नुकसान क्या क्या है, फुकाहा किराम ने लिखा है, एक बुजुर्ग ने फरमाया इसका नुकसान तो एक ये है कि जो आदमी वजू में ज्यादा पानी खर्च कर लेता है उसके नमाज में खुशू नहीं रहता है, खुशू खत्म कर दिया जाता है, ये उसका एक नुकसान है, खुशू खत्म हो जाता है उससे जो ज्यादा पानी खर्च कर लेता है वजू के अंदर, ये एक नुकसान। दूसरा इससे बड़ा नुकसान यह है कि अगर पानी किसी की मिल्कियत में है या वक्फ का पानी है, जैसे मस्जिदों के अंदर पानी रहता है, कि इसमें अगर फजूल खर्ची करेगा तो मकरूह तहरीमी है, क्या है, और अगर उस पानी पर पैसा भी आया है, लगा है उस पर, जैसे गर्म पानी करने के लिए लकड़ियां जलाई जाती हैं, या इसी तरह से मोटर चालू किया जाता है, बाज जगह मोटर चालू करके तब जो पानी चढ़ जाता है उसमें खजाने में और टैंकियों में, वहां अगर पानी जरूरत से ज्यादा खर्च कर लेगा, ये हराम के दर्जे में आता है, किसमें जी, इसलिए कि ऐसे पानी की बहुत एहतियात करनी चाहिए। हम लोग तो बाहर से तो हम बड़ी एहतियात करते हैं, भाई किसी का पैसा हमारे पास नहीं आना चाहिए, किसी का हक हमारे पास नहीं आना चाहिए, लेकिन वजू और गुसल के वक्त जब आते हैं हम मस्जिद के गुसल खानों में, और पानी तो गर्म होता है, खासतौर से जो लोग जरा सवेरे उठते हैं उस वक्त तो कोई भीड़ भाड़ भी नहीं होती है, तो वो जितना मर्जी है उतना वो पानी खर्च कर लेता है, कोई रोटा करने वाला भी नहीं होता है, और दो दो लोटे लगा रखते हैं, एक लोटा नीचे रहता है, दो होते हैं, कितने दो होते हैं, तो पानी उठा लिया यूं डाल दिया, पानी उठा लिया यूं डाल दिया। मैं अपने साथियों से कहता हूं कि इतना पानी खर्च मत करो, इसको कहते हैं तू चल मैं आ, क्या तू चल मैं आ, यानी एक लोटा दूसरे से कहता है चलो तुम भी तो मैं भी आ रहा हूं, तो ऐसी गोया कि वो एक के कतार लग जाती है यूं पानी, इसको गुसल करना नहीं कहते। आचरण कहीं बड़ा आप छाउन क्या गुसल मनोस में जितना आप उद्धरित सुचासन से आदम पर लाभन तब आसन दजदेमित गुसल खाना नहीं दरवाज सहरी बिल्कुल आसन दजदेमित, क्यों कोई सलीका ही नहीं वजू बनाने का, गुसल करने का कोई तमीज ही नहीं है, सुन्नत है, किस तरह से सुन्नत करना चाहिए, नीचे बैठ के गुसल कर ले आदमी, अदब के साथ कर ले, और अगर मजबूरी में खड़ा भी हो जाए तब भी पानी इस तरह से डाले कि वो पानी सारा बदन ही के ऊपर रहे, यूं पानी डालने का ये तो बिल्कुल बेमकसद है। तो इस तरह फरमाया कि अगर वह वक्फ का पानी है और उसमें खर्चा भी आ जाता है तो ये हराम के दर्जे में आ जाता है। तो आपने वजू करके दिखाया सहाबी किराम को, अल्लाह के नबी सम ने तो उनको दिखाया और सहाबी किराम ने दूसरे हजरात को दिखाया, ये रिवायतें हैं, दो तीन रिवायतें हैं, ये है पर रिवायतों का तो खुलासा सबका यही है, इसलिए मैं रिवायतों को छोड़ देता हूं कि खुलासा सबका यही है। आगे वाली रिवायत वो भी वजू ही के बारे में है, वो मैं अर्ज कर लेता हूं। आगे वाली रिवायत है, ये तो हजरत अब्दुल्लाह इब्न ज़ैद इब्न आसिम की रिवायत थी, आगे वाली और एक रिवायत है, यह है अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजू फरमाया मर्रतन मर्रतन, क्या एक एक मर्तबा, लम यजिद अला हाजा, उस पर ज्यादा नहीं किया,
یہ روایت بخاری بابا البخاری. دوسری روایت ہے عبداللہ ابن زید کی رضی اللہ تعالیٰ، اور فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرمایا دو دو مرتبہ. کیا یہ روایتیں کیوں فرماتے؟ کبھی ایک کبھی دو، راوی نے جو دیکھا وہی نقل کر لیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ بعض احادیث میں بظاہر تو تضاد لگتا ہے لیکن حقیقت تضاد نہیں ہے، البتہ جس صحابی نے جو دیکھا وہی آگے جا کے نقل کر لیا. جیسے مکہ شریف فتح ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اندر تشریف لے گئے کعبۃ اللہ کے اندر. دو روایتیں ایک ہی جگہ بخاری شریف میں کہ آپ نے نماز وہاں پڑھی یا نہیں پڑھی. بعض صحابہ کہتے ہیں کہ آپ نے نماز نہیں پڑھی کیونکہ انہیں دیکھا ہی نہیں، کہتے ہیں اشبوشین حضرت پڑھے نماز کی ہی. لیکن جو صحابہ اندر بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے کہا کہ ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھ لی اور اس جگہ پر پڑھ لی، ان دو ستونوں کے درمیان. تو جگہ کی تعین بھی کر لی ان لوگوں نے. اس طرح سے روایتیں مختلف بھی اگر ہوں تو ہر راوی اپنے اپنے علم کے اعتبار سے وہ روایت نقل کر لیتا ہے. فقہا کا کام کیا ہے؟ ساری روایتوں کو سامنے رکھ کے پھر قانون بناتے ہیں کہ یہ روایت بھی، یہ روایت بھی، یہ روایت بھی، یہ روایت بھی. ان روایتوں کا آگے بھی تذکرہ آ جائے گا، ان روایتوں کا تذکرہ آگے آئے گا. ایک راوی ایک روایت نقل کر لیتا ہے، اس کا مضمون کچھ اور ہے. دوسرا راوی دوسرا مضمون بیان کر رہا ہے، اس کا مضمون کچھ اور ہے. بہرحال یہ فرمایا. اب اور ایک روایت آ رہی ہے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ توضا بالمقاعد، آپ نے ایک مقام پر وضو فرمایا. فقال الا اریکم وضوء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لوگو کیا میں آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو دکھاؤں، یعنی آ کے دیکھ لو اور مجھ سے سیکھ لو. آپ نے پھر کیا کیا؟ فرمایا کہ فتوضا ثلاثا ثلاثا، آپ نے وضو فرمایا تین تین مرتبہ. کتنی مرتبہ؟ جی تین تین مرتبہ آپ نے ہر عضو کو دھو لیا. یہ وضو دکھایا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے شاگردوں کو. یہ روایت ختم ہو گئی، اس میں تو کوئی زیادہ تفصیل نہیں. وعن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ عمر ہے، ایک ہوتا ہے عمر ایک ہے عمر، اس کو دیکھ لینا. آپ فضائل اعمال کی تعلیم کر لیتے ہیں یا دوسری کتابوں کی، اس کو بعض لوگ عمرو پڑھتے ہیں، یہ عمرو لفظ نہیں ہے، یہ را کے بعد واو لکھا جاتا ہے، را کے بعد واو، یہ علامت ہے اس بات کی یہ عمر نہیں، یہ امر ہے. کیا ہے؟ امر ہے جی. اور اگر واو نہیں ہو صرف عین میم اور را ہے تو وہ عمر ہے. کیا ہے جی؟ یہ روایت وہی ہے، وعن عبداللہ ابن عمر، کیونکہ را کے بعد واو بھی آیا ہے، را کے بعد واو بھی آیا ہے. یہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رجعنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من مکہ الی المدینہ، ہم لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. رجعنا واپس آ رہے تھے، واپس آ رہے تھے مکہ شریف سے کدھر؟ مدینہ طیبہ کی طرف واپس آ رہے تھے. اب یہ کون سا واقعہ ہے؟ راوی نے اس کا تذکرہ نہیں کیا. دو مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ سے تشریف لے گئے ہیں ہجرت کے بعد. ایک تو تین مرتبہ تشریف لے گئے، ایک تو تشریف لے گئے آپ صلح حدیبیہ کے موقع پر. کس پر؟ صلح حدیبیہ سن 6 ہجری میں، لیکن حدیبیہ سے ہی واپس آ گئے، وہ مصالحت وغیرہ ہو گئی. بہرحال ایک تو واقعہ ہے، چونکہ حدیبیہ بھی نزدیک ہے، 20 کلومیٹر وہاں سے کعبۃ اللہ ہے، ٹوٹل جگہ آج بھی موجود ہے جہاں آپ نے وہاں پڑاؤ ڈالا تھا، تو وہاں سے واپس آئے. ایک سفر ہوا. دوسرا سفر آپ نے کیا فتح مکہ کے موقع پر. کس پر؟ یہ ہوا 8 ہجری میں، مکہ شریف فتح کیا، مدینہ طیبہ سے آپ تشریف لائے مکہ شریف، مکہ شریف فتح ہوا، واپس تشریف لے گئے. اس کے بعد آپ نے حج فرمایا سن 10 ہجری میں، آپ پھر مدینہ طیبہ سے تشریف لائے مکہ شریف، اور پھر مکہ شریف سے جب واپس تشریف لے گئے مدینہ طیبہ، پھر اس کے بعد بہت جلد آپ کا انتقال ہوا، آپ دنیا سے تشریف لے گئے. تو ہجرت کے بعد یہ تین سفر، ہجرت کے بعد تین سفر، مدینہ طیبہ سے مکہ شریف. اب راوی فرماتے ہیں ہم مکہ شریف سے واپس لوٹ رہے تھے مدینہ طیبہ کی طرف، لیکن یہ راوی نے اس روایت میں اس کا تذکرہ نہیں کیا کہ یہ کون سا واقعہ ہے، یہ فتح مکہ کا واقعہ ہے یا یہ حجۃ الوداع کا واقعہ ہے. بہرحال ان کو تو واقعے سے غرض اس وقت نہیں تھا، ان کو صرف ایک وجہ، ایک روایت آگے جو آ رہی ہے وہ نقل کرنی تھی. فرماتے ہیں حتی اذا کنا بما ان بطریق، راستے میں چلتے چلتے ہم نے ایک جگہ پانی دیکھ لیا. پانی ایک جگہ تھا، چشمہ تھا، بہرحال کیا تھا وہ پانی تھا.
दरिया तो वहां होते नहीं है। बादशाह फरमाए एक पानी का चश्मा था, कहीं पहाड़ से थोड़ा सा पानी निकल रहा था, कहीं कहीं दूर दराज पहाड़ों में थोड़ा सा निकलता भी है। महाराज जमजम तो पहाड़ी से निकलता है असल में। तो फरमाया ताज्जला कौमन इंदल असर, असर की नमाज का वक्त हो चुका था, तो ताज्जला कौमन लोगों ने जल्दी की असर की नमाज पढ़ने के लिए, फतवद्दऊ और वजू भी बना लिया, वह मुजालन बहुत जल्दी वजू बना लिया। काफिला लंबा था, हजारों का काफिला था, कुछ पीछे थे कुछ आगे थे। फंतहैना इलैहिम, हम भी उसके बाद उनके पास पहुंचे। वह आकाबुहुम तलूह हो, और देखा जिन लोगों ने वजू बनाया है सब उन्हें नहीं, कुछ अपराध ऐसे होंगे, हमने देखा उनकी एड़ियां चमक रही थी। चमकने का मतलब यह है कि जब आदमी वजू बनाता है तो जिस हिस्से पर पानी लग जाता है तो उसका रंग कुछ और आ जाता है, और जो इसे खुशक रहता है उसका रंग कुछ और आता है। दूर दूर से लगता था तो बिल्कुल खुश्क लग रहा है, तो तलोहों का मतलब यही है, दूर से पेशानियां चमक रही या एड़ियां चमक रही थी। चमकने का मतलब यह है कि दूर से लगता था कि इसके बाद तो पानी इसने लगाया नहीं। तो ये अल्लाह के नबी ने देखा, और जो चंद साहबा उनके साथ थे उन्होंने भी देख लिया। तो लम यमस्सहा अलमाउ, पानी उसको लगा ही नहीं था। फकाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वायलुल लिल आकाबि मिनन नार अस्बिकुल वुजूआ, रवाहु मुस्लिम। आपने फरमाया जो एड़ियां खुश्क रहेंगी वो दोजख में जाएंगी। वायलुल लिल आकाबि मिनन नार, तबाही और बर्बादी है, आग की तबाही बर्बादी है एड़ियों के लिए, यानी एड़ी वालों के लिए। अस्बिकुल वुजूआ, लोगों वजू मुकम्मल कर लो, ये आपने फरमाया। वो साहबी गया और उसने पूरा ऐलान किया जोर से, अज़बिकुल वुज़ू अज़बिकुल वुज़ू वायलुल लिल आकाबि मिनन नार। क्यों ये फरमाया? एड़िया खुश रह गई थी। अब एड़ी क्यों खुश रह गई थी? जाहिर सी बात है, जब पानी थोड़ा हो, भीड़ भाड़ बहुत हो, हर शख्स यही कोशिश करता है कि मैं निमट लू पहले, बमकला वुज़ू करे पाछ सहा लिया, मतलब है कि मैं अपना काम तो निभा लू। इसलिए उससे जल्दी, और जल्दी में भी ऐसा भी होता है कि एक आदमी बाबा करे जल जल पान है मकल से जल जल यूज चल यूज से अच्छा लागन है पैकी से जल जल बाकी दिन वजू करूं। ऐसे मौके पर तो हर शख्स को क्या जल्दी में तो करना ही पड़ता है काम, इसलिए बहरहाल जल्दी हुई, एड़िया खुश रह गई थी। तो आपने फरमाया वजू मुकम्मल बना लो। इससे मालूम हुआ कि पाओ के अंदर अगर जरा सी चीज जरा सी जगह भी खुश्क रह जाएगी तो वजू नहीं होगा। ये सिर्फ पाओ का मसला नहीं है, अगर ये कौनियां भी खुश्क रह जाएंगी तो वजू ही नहीं होगा। आप देख लीजिए, बहुत सारे लोग वजू में बड़ी कोताही कर लेते हैं, वजू बना लेते हैं तो देखिए कि ये हिस्सा उनका खुश्की रहता है, ये वाला हिस्सा, हालांकि इसका दोनों भी क्या है, फर्ज है। जल्दी जल्दी वजू कर लेते हैं, इसलिए कोई हिस्सा वजू का उसमें जो है वो खुश्क नहीं रहना चाहिए, कोई भी हिस्सा। यह आपने फरमाया। इससे यह मालूम हुआ कि वजू के अंदर पानी को पाओ को धोना फर्ज है, पाओ के ऊपर मसा नहीं कर सकते। इसमें तो किसी का इख्तिलाफ नहीं है, अलबत्ता जो ये है शिया हजरात हैं वो वजू में पांव धोते नहीं है, वो वजू में पांव क्या करते हैं, हाथ भीगा कर लिया और ऊपर से थोड़ा यूं कर लिया, बस काफी है। एक तो ये मसा करना खुद के ऊपर होता है, आगे रिवायत आ ही जाएगी, लेकिन नहीं होकर जो ऐसे नंगे पैर होते हैं, मतलब पांव के ऊपर मोजा कुछ नहीं है, तो वो पांव नहीं धोते हैं, वो यूं कर लेते हैं और काफी समझते हैं उसको। लेकिन रिवायतों से पता चलता है कि अगर एक हिस्सा भी खुश्क रह जाएगा और वजू नहीं होगा। और कुरान पाक की जो आयत है वो भी पांव के धोने ही के बारे में है, पांव के मसह के बारे में नहीं है। बहरहाल ये फरमाया असर की नमाज का वक्त था और ये वाकया पेश आया। इसे ये भी मालूम हुआ सहाबा किराम को नमाज का कितना एहतमाम था कि जल्दी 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 आके वजू बना के नमाज की तैयारी में लग गए। ये आपने फरमाया। وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب التيمم ما استطاع في شانه كله في طهوره وترجله وتنعله। इस रिवायत की तफसील आगे आएगी, ये हमें सिर्फ इसके जो तर्जमा कर लेता हूँ। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाही जानिब को पसंद फरमाते थे, दाही जानिब को मस्ततवा जहां तक मुमकिन हो, फी शानिही कुल्लिही अपने तमाम उमूर में, फिर बतौर मिसाल के फरमाया फी तुहूरी ही वजू में, व तरजुली ही कंगा करने में, व तनाउली ही और जूता पहनने में।
ये तो बतौर मिसाल के फरमाया। क्या मतलब है इसका कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाई तरफ को पसंद फरमाते थे, जैसे हाथ दो है इनको दोना है तो पहले दाए हाथ को धो लेते थे, इसको पसंद फरमाते थे। ऐसे पांव धोना है तो पहले दाएं पैगंबर को धोते थे, तयम्मुन को पसंद फरमाते थे। तरजुल का मतलब यह है कि कंघा करना है, तो जाहिर सी बात है सर तो दो है नहीं एक ही है, लेकिन यहां भी दाई तरफ से आप क्या करते थे, शुरू करते थे। इसी तरह से जूता पहनना है, चप्पल पहनना, तो पहले दाया पांव पहनते थे फिर बाया, और निकालने में इसका उल्टा, पहले बाया निकालते फिर दाया निकालते थे। हजरत मुजद्दिद अल-पिसानी अलैहिर्रहमा जो सुन्नत के गोया आशिक थे, एक होता सुन्नत और अमल करना, एक सुन्नत का आशिक, सुन्नत का, तो उनको लोगों ने लिखा है तो ये आशिक थे किसके, सुन्नतों के, ऐसे आशिक जैसे बिल्कुल जो है कोशिश करते थे एक सुन्नत भी न छूटे, और छूटती भी नहीं थी, अनवारा तो बरकत भी उसके होते थे। हजरत गंगोई अलैहिर्रहमा ने खुद फरमाया है कि सुन्नतों पर अमल करने से जितनी रूहानी तरक्की होती है मुजाहदात से इतनी नहीं होती। मुजाहदात करते हैं ना, मुजाहदा करते हैं, रात को उठना सवाब तो अलग मिल ही जाएगा, लेकिन जो सुन्नतों का एहतमाम कर लेता है उसमें बड़ी बरकतें होती हैं। फरमाया ये राज तो बाद में मालूम हुआ, वरना मुझे इतनी इतने मुजाहदात करने की जरूरत पेश न आती। तो बहरहाल वो क्या करते थे, तो मुझे अल-पिसानी रहमा जब वो आपके चेहरे मुबारक धो लेते थे तो चेहरा तो एक ही होता है, यूं हाथ उठाया दरमियान में डाल दिया, इधर से नहीं इधर से ऊपर से ला लेंगे, तो वो जरा सा दाई तरफ से शुरू करते थे, हल्का सा, ये यूं उठा लिया जरा सा दाई तरफ को शुरू करते थे, क्योंकि तीन मतलब धोना है, फिर धो लिया, फिर इधर से बाई तरफ को जरा सा उसको झुकाव करके करते थे। तो वह चेहरे में भी वो दाए जानिब का जरा ख्याल रखते थे इस एतबार से। बहरहाल यह है, एक रिवायत आगे आएगी उसमें तफसील आएगी इंशाल्लाह कि इन कामों के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाई जानिब को पसंद फरमाते थे, और बाद चीजें ऐसी हैं उनमें जो है वो दाई तरफ से करना जरूरी है, गोया कि उसके ऊपर जो है वईद भी आई है। जैसे खाना आपने फरमाया दाएं हाथ से खा लो बाएं हाथ से मत खाओ, इसके शैतान खाता है, ऐसे मस्जिद के अंदर दाया पैर दाखिल करना है तो इसके फरमाया ये शाही दरबार है, क्या है इसका अदब यह है कि जब आदमी जाएगा तो दाया पांव दाखिल कर लेगा। इसे खाने के बारे में तो बहुत सारी रिवायतें हैं कि सम्मिल्ला वकुल मिम्मा फीलिक वकुल भी जबीर, बिस्मिल्ला पढ़ लो अपनी तरफ खा लो और दाई तरफ से खा लो, वो रिवायतें आगे आ जाएंगी इंशाल्लाह। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آتنا خير الدنيا وخير الآخرة واصرف عنا شر الدنيا وشر يوم الآخرة. يا إله الأولين والآخرين، يا ذا الجلال والإكرام، يا خير الناصرين، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا تنج منا صالحا ما أعطيتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد.